जो परिश्रम से नहीं घबराता है वो जिंदगी में कुछ भी कर सकता है। याद रखें, कोई भी काम बिना बाधा के पूरा नहीं होगा। सफलता उन्हीं लोगों को कदम चूमती है जो अंत तक प्रयास करते रहते हैं। दिखावे की कोशिश कभी मत करना। जब परफेक्ट हो जाओ तो खुद नजर आ जाओगे। कोई तुम्हारा साथ ना दे गम मत करना। खुद से बड़ा दुनिया में कोई हमसफर नहीं होता। माली पौधों में पानी प्रतिदिन देता है, लेकिन फल सिर्फ मौसम में ही आता है। इसीलिए जीवन में धैर्य रखें, हर काम अपने समय पे होगा। अंदाजा ताकत का लगाया जा सकता है, हौसलों का नहीं। अपनी कठिन परिस्थितियों में स्वयं को सकारात्मक बनाए रखिए, क्योंकि कठिन परिस्थितियों में ही सर्वश्रेष्ठ नतीजे आते हैं। कर्म क्षेत्र में मेहनत करते रहिए। समय आने पे समय खुद तुम्हारे मेहनत की गवाही देगा। कामयाब इंसान खुश रहे ना रहे, लेकिन खुश रहने वाला इंसान जरूर कामयाब होता है। कुछ लोग सोते हुए सपने देखते हैं और कुछ लोग सपनों के लिए सोते नहीं। सीमेंट से भी एक सीख मिलती है, जोड़ने के लिए नरम होना जरूरी है और जुड़े रहने के लिए सख्त होना जरूरी है। हालात कैसी भी हो, जो उसे लड़ता है वही मंजिल तक पहुंचता है। आज आपका समय ठीक नहीं है, बुरा वक्त चल रहा है, कोई आपको सपोर्ट नहीं कर रहा है, आपका मजाक बना रहा है, तो यार धैर्य के साथ मेहनत करते रहना। एक दिन आपको सफलता जरूर मिलेगी। समय सबका बदलता है। अपने आप पर काम करना शुरू करो, बाकी सब कुछ खुद ब खुद हो जाएगा। नौकरी ना मिलने का एक अर्थ है कि जिंदगी ने आपको मालिक बनने का मौका दिया है। हौसले बुलंद कर रास्तों पे चल दे, तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा। अकेला तू पाल कर काफिला खुद बन जाएगा। खूबसूरत तस्वीरें निगेटिव से तैयार होती हैं, और वो भी अंधेरे कमरे में। इसलिए जब भी आपके जीवन में अंधकार नजर आए तो समझ लीजिए कि इस बार आपके भविष्य की सुंदर सी तस्वीर निर्माण कर रहा है। असल में वही जीवन की चाल समझता है जो सफर में धूल को गुलाल समझता है। जो कुछ तुम्हें मन से, बुद्धि से, शरीर से निर्मल करे उसे बीज समझकर त्याग दो। जो कमजोर होते हैं वही किस्मत का रोना रोते हैं। जिन्हें उगना होता है वो तो पत्थर का सीना चीर कर भी उगते हैं। धैर्यवान व्यक्ति सब कुछ हासिल कर सकता है, इसीलिए हिम्मत मत हारिए। कठिन परिस्थितियों में भी धैर्य रखिए। आशा मत खोना, आप कभी नहीं जानते कल आपके लिए क्या आने वाला है। समय और जिंदगी दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शिक्षक हैं। जिंदगी समय का सदुपयोग सिखाती है और समय हमें जिंदगी की कीमत सिखाता है।